अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर अली और आप देख रहे हैं हाउस कंस्ट्रक्शन। आज हम गेट रैंप की टाइल लगा रहे हैं। ये देखें मसाला तैयार हो चुका है, टाइल लेने भाई जा रहे हैं। जब तक हम मसाला डालेंगे तब तक टाइल आ जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। टाइल आ गई है, ये लगेगी रैंप के ऊपर। ये काफ़ी ग्रिपी है, इसके ऊपर से जो है स्लिप नहीं होता इंसान। पहले ये वाली लगी हुई थी मगर ये वाली इन्हें पसंद नहीं थी तो इन्होंने कहा कि ये वाली लगानी है। चलें, माल तो हमने डाल लिया, अब इसका हम गुनिया निकालते हैं और शुरू करते हैं वीडियो।
ये वाली टेपर हमारी फ़ाइनल हो चुकी है। अब कल को हम ये वाली लगाएंगे। यही वाली टाइल जो है आगे तक वो एंड तक बिल्कुल एक ही सरफेस जाएगा इसका सारा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।